झूठ कहते हैं लोग मेहनत से सब कुछ मिल जाता है। सच मानो किस्मत से बड़ी कोई चीज नहीं होती है। कोई भाई आर्मी वाला बनना चाहता था, कोई पुलिस वाला, तो कोई अपना बिजनेस करना चाहता, तो कोई अपना घर में काम करना चाहता था। क्या इन्होंने मेहनत नहीं की थी? सबने मेहनत की थी भाई। 1 साल लगाया, 2 साल लगाया, 3 साल लगाया, सबने मेहनत की थी भाई। आज होटलों में काम कर रहे, कंपनियों में काम कर रहे, कभी गुड़गांव कर रहे, कभी दिल्ली कर रहे। सबके सपने टूटे हैं मेरे भाई, सबके। जाने जाना है सांस जब तक तुम्हें